तो ये गाड़ी आया है चेम्बर वाला, कोटेड गाड़ी है, सर्विस में आया है, काफ़ी दिन से खड़ा हुआ था तो आज इसकी सर्विस का ही काम चल रहा है। तो देखो एक बड़ा कार्बोरेटर होता है, इसका सर्विस का केबल हो गया, एक्सीलेटर का, क्लच का, और आपका एयर फिल्टर हो गया, यामाहा का ओरिजिनल टूटी इंजन ऑयल, तो ये सब सारा चीज़ चेंज होगा इसमें। डिस्क ब्रेक वगैरह सारा चीज़ लगा हुआ है। 30 का सिलेंडर है।